तो गाइस कलरफुल ड्राइंग्स तो मैं रोज बनाता हूँ, इसलिए आज मैंने सोचा कि चलो पेन से कोई खतरनाक सी ड्राइंग बनाते हैं। तो मैंने बनाया चेन सॉ मैन, क्योंकि इससे ज्यादा खतरनाक क्या ही हो सकता है। अब क्योंकि पूरी ड्राइंग को पेन से ही बनाना था, इसलिए मैं आउटलाइन और डिटेल्स को साथ में ड्रॉ करता गया। शेडिंग करने के लिए मैंने हैचिंग टेक्निक का यूज किया, और जहाँ पे बहुत ज्यादा ब्लैक कलर यूज होना था वहाँ पे मैंने ब्रश पेन का यूज किया। 1 घंटे तक हैचिंग करने के बाद जब मेरा ड्रॉइंग कम्प्लीट हुआ, तो मैंने सोचा चलो इसको थोड़ा और खतरनाक बनाते हैं, इसलिए मैंने उसके चेन सॉ पे ढेर सारा रेड कलर छिड़क दिया। देन हमारा ड्रॉइंग हुआ कम्प्लीट। तो अगर ड्राइंग अच्छा लगा हो तो लाइक करना, एंड बहुत अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब भी करना। तो मिलते हैं स्टूडियो में, बाय बाय।